अभी खड़ा भाई भाई स्लैप कर दोनों को एक साथ स्लैप कर। नहीं भाई एएमएक्स एक्टिवेट करना पड़ेगा, मेरा मन नहीं है अभी। अच्छा तो तू क्या करने गया था फिर? फ्रैप्स ऑन करने गया था भाई, रिकॉर्डिंग करूंगा ना ताकि इनकी नूबनेस, ताकि पूरी दुनिया देख सके। अच्छा वो। और भाई अब तो YouTube पे डालूंगा, YouTube पे क्वालिटी तब भी सही रहती है फेसबुक से कंपेरिजन। फेसबुक तो भाई पता नहीं क्या वीडियो की माँ बहन एक कर देता है। ठीक है मेरे साथ करेगा ना तू? हाँ भाई कर लूंगा यार, रो मत। ओ छाछड़ भी आ गया। चलो भाई अब रिकॉर्ड होगा, चैनल में मेरा सोच लेना। नहीं थोड़ा दिमाग है, चलो थैंक गॉड। ओए मेरा भी कनेक्ट यार, मेरा भी कनेक्ट मान गया। नहीं कोई शिकर बॉडी तेरे साथ नहीं रख सकता, मेरा और यश का ग्रज मैच। सॉरी लॉल भाई सुपर N1 स्पाइकी। लॉल कम ऑन भाई ले ले। अबे जिक्सॉ भाई किस खुशी में तेरा मैप भाई, जो चैलेंजर है सिर्फ वही एक मैप बताएगा, उसके बाद खत्म 1-on-1। के बाद मेरा मैप है भाग यहाँ से। तेरा अभी जो मैं बोलेगा उसमें चलेंगे। अभी जो वो लिख दे ओनली वन चैलेंज मैप। अबे नहीं लिख दे जिक्सॉ करना यार ऐसे मत लिख। अबे लिख दे, क्या कर लेगा, जिक्सॉ ही तो है। समझ भी तो आना चाहिए ना, तो इसलिए भाई मेरी गलती से समझ नहीं आया, मेरी गलती से समझ नहीं आया, भाड़ में जाए वो। गो आई चैलेंज यू। लॉल बाप बेटे की लड़ाई होगी भाई। मैप भी तो डिसाइड कर। चैलेंज करके मैप गोगो को दे दिया भाई, ये होता है बाप। रश पे आ जा, रश पे हो। अरे रश क्या बात है गोगो, N1 यार अपना वीक मैप लिया तूने, चूतिया है तू तो। भाई हार के एक्यूरेट तो बनाने है ना कि वीक मैप है मेरा। भाई अवनीश रेप कर रहा है, मानो या ना मानो, नहीं मानना मत मानो, स्कोर तुम्हारे सामने क्या दिख रहा है भाई। भाई जिक्सॉ का रेप हो गया, जिक्सॉ बहुत बोलता था। अबे मैं पता क्या चाहता हूँ भाई, मेरा फेवरेट ग्रज मैच पता क्या होगा? मेरा फेवरेट ग्रज मैच होगा अखिल वर्सेस जिक्सॉ। उसके बाद अखिल जो पोस्ट डालेगा ना ग्रुप पे। हाँ ये भी है यार। देखो तो प्यार तो ऐसे शिकल देखना है यार। मुझे भी वही देखना है यार, लॉल्स। चल वही करते हैं आज। अबे नहीं तू पहले यश को चैलेंज कर दे, यश ने तेरी मारी थी ना उस दिन। लॉल भाई ले रहा है, क्या कह रहा है भाई? लॉल ने मार ली भाई, कुछ भी बोलो, लॉल ने मार ली। ओ क्या रेस टू 10 अबीर भाई, तू है क्या एडमिन? रेस टू 10 भाई, 15 रेस टू 15 है। यश क्या कर रहा है? यश वर्सेस लॉल देख रहा है AWP में। अबे पागल है, यश रेप कर देगा। अबे पागल है तू मंटेक भाई, यश बहुत सही स्नाइपर है भाई, बहुत बड़ा नूब है, मैं मानता हूँ। यश की बस की कुछ नहीं है। तेरे को रेप देखना था भाई, मेरा और अबीर का करा दे, तेरे को अच्छा रेप दिखाता हूँ मैं चक्कू वाला। रेप देखना है मेरा और गोगो के नाम से कैसे रेप होता है। जिसको खड़ो के भाई करते हैं, जिसको खड़ो के भाई। लॉल अबे मत बता। अच्छा नहीं बता हाँ बता। ओए अवनीश सुन, जब शॉट ले रहा हो ना तो एकदम से जंप कर दियो तुरंत भाई, एक्यूरेसी इतनी बढ़ जाएगी ना भाई, हेड शॉट जाएगा आंखों के बीच में सीधा, मजा आ जाएगा यार। ओए ऐसे मत बोल यार, बॉट मत बोल, रोबॉट बोल भाई। बॉट मत बोल, बॉट भी इससे बड़े खेलते हैं। लॉल लॉल लॉल